अरे गन्ने का जूस मुझे भी पीना है, रुको। लो, गन्ने के जूस वाले भैया तो चले गए, अब मैं गन्ने का जूस कैसे पीऊंगा? अरे गन्ने का जूस तो मुझे भी पीना था। तो तुम लोग टेंशन क्यों ले रहे हो? हम तुम्हारे लिए घर में ही गन्ने का जूस बना देंगे। अच्छा, लेकिन गन्ने कहाँ पर है? अरे बिना गन्ने से। देखो, सबसे पहले मिक्सी में पुदीना डालना है और गुड़, उसके बाद बर्फ, नमक और नींबू निचोड़ के पानी डाल दो और जैसे ही मिक्सी घुमाओगे बस बन जाएगा अपना गन्ने का जूस। अरे ये अच्छा नहीं बना होगा। अरे एक बार पी के तो देखो। अबे ये तो असली वाले से भी मस्त है। कैटी, एक बार पी के देख। अच्छा दिखा जरा। वाह मम्मी, एक गिलास और लाओ।